सन आवाज आ रहा है इसमें। पानी गर्म हो रहा है, खाली आवाज़ आ रहा है बस। अभी थोड़ा थोड़ा आवाज रहा है, पानी खराब हो जाएगा, वो भी तो हाँ क्या गर्म नहीं हो रहा है? हाँ आवाज़ आ रहा है, वो प्रॉब्लम है आवाज़ का, इसमें आवाज़ आ रहा है, गर्म हो रहा है, आवाज़ आ रहा है बस खाली। अभी आवाज़ नहीं आ रहा है इसमें। प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है इसका। ये वाला मोटर को खोल के ग्रीसिंग किया गया है। ये जो आवाज़ आता है इस मोटर की वजह से आवाज़ आता है। जो कचरा जो बैठता है, धूल मिट्टी बैठने की वजह से इसमें आवाज़ आता है। इसको खोल के पूरा ग्रीसिंग किया है। अभी स्मूथ है, अभी चालू करके चेक करेंगे।